नमस्कार दोस्तों। आज हम जिस विषय में चर्चा करने जा रहे हैं वो है अनहद नाद में कौन सी आवाजें सुने। कई साधकों का प्रश्न है कि हम कौन सी आवाज सुने। उसमें सन्नाटे की आवाज सुनाई दे रही है, कभी कोई घुंघरू की आवाज सुनाई दे रही है, पायल की आवाज किसी किसी को सुन रही है, झिंगुर की आवाज किसी किसी को सुन रही है और चिड़ियों की चहचहाने की आवाज सुन रही है, तो किसी को ओम की धुन सुन रही है। तो अलग अलग सभी साधकों को अलग अलग एक्सपीरियंस हो रहे हैं, अलग अलग आवाजें सुन रही हैं। तो इनमें से कौन सी आवाज पर आपने मेन कंसंट्रेट होना है। और कुछ लोगों को ये सारी आवाजें दिन में भी आवाजें सुनाई दे रही हैं। उन्होंने बताया भी, साधकों कह रहे थे कि हम जब दिन में भी इधर उधर बैठे होते हैं अकेले, तो तब भी उन्हें ये आवाजें सुनाई दे रही हैं। तो ये कुछ प्रश्न आए थे, तो इसका जो जवाब मैं वीडियो के थ्रू आपको दे रहा हूँ। साधना में उतरना तो कई चीजें आपको, सारी चीजें आपको दिखाई देंगी। आप थर्ड आई का भी अनुभव करेंगे और उसमें उतरेंगे तो और गहरे भी उतर जाएंगे। कई रास्ते हैं उस परम तत्व की आवाज, शब्द या शून्य तक पहुंचने के। जब तुम वहां पहुंचोगे तो पता चलेगा वो किसी भी ध्यान से तुम वहां तक पहुंच सकते थे। थर्ड आई से भी, त्राटक से भी, विपसना से भी, सांसों के ऊपर ध्यान करने से भी, या कोई नाम सिमरन करने से भी, जैसा कि मैंने पिछली वीडियोस में भी बताया हुआ है। साधकों को अनहद नाद कई आवाजों को सुनाई देने लगती हैं। वो जैसे जैसे उसमें गहरा उतरेंगे वैसे वैसे उन्हें अलग अलग तरह की आवाजें सुनेंगी। किसी को पायल की, किसी को हारमोनियम की, किसी को ढोलक की, किसी को वीणा की और किसी को सन्नाटे की है। तुम सूक्ष्म जगत में जैसे जैसे गहरे उतरते जाओगे, बस बाकी सब अपने आप हो जाएगा। आपको बेसिक जो पहली ध्वनि है, पहला अनहद शब्द है, वो सन्नाटा है। उसको पकड़ कर ही जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे तो आगे आपको अलग अलग तरह की, अलग अलग आवाजें, 10 नाद, 10 तरह की संगीत सुनाई देंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ और कोशिश करूँगा अनहद नाद पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भी मुझे इसमें अनुभव हुए हैं वो सारे मैं आपको शेयर करूँगा, ताकि आप भी उस शून्य, उस परम तत्व तक पहुँच सकें। और अगर आपको ये हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप इन्हें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसी के साथ
विदा लेता हूँ दोस्तों। धन्यवाद।